राजस्थान के बारां जिले के कागला बम्बोरी गांव के रहने वाले 19 वर्षीय योगेश नागर ने एक ड्राइवर रहित ट्रैक्टर विकसित किया है जिसने सभी को आश्चर्यचकित कर दिया है। पीठ दर्द के कारण योगेश के पिता ठीक से ट्रैक्टर नहीं चला पाते थे और अपने खेत में काम भी ठीक से नहीं कर पाते थे। इससे योगेश को एक ऐसा ट्रैक्टर विकसित करने की प्रेरणा मिली जिसे सैटेलाइट रिमोट की मदद से चलाया जा सके। इस इनोवेशन को बनाने में योगेश ने लगभग 47,000 रुपए खर्च किए। इस प्रोजेक्ट को पूरा करने में उन्हें लगभग 3 से 4 महीने लगे।